रेगिस्तान में एक गरीब किसान और एक मेहनती तोता रहते थे। दोनों ने मिलकर एक छोटा सा घर बनाने का फैसला किया। किसान मिट्टी और पत्थर जुटाता था, जबकि तोता दूर दूर से अपनी चोंच में पानी भरकर लाता था। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार उनका सुंदर घर बनकर तैयार हो गया। एक रात किसान घर में आराम कर रहा था। अचानक तेज तूफान आया और आसमान में बिजली चमकी। पलक झपकते ही बिजली घर पर गिर गई और घर में आग लग गई। किसान बाहर नहीं निकल पाया। सुबह तोता अपने दोस्त को देखकर जोर जोर से रोने लगा। फिर भी आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब